شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة فخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اسأل الله کے نام سے ابتدا، اس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید، وبارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستو، عزیز ساتھیو، لائق احترام ماؤں اور بہنوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کی ان راتوں میں آپ لوگوں کے سامنے تاریخ اسلام کے مایہ ناز واقعات ذکر کرتا آ رہا ہوں. ہم نے خلافت بنی امیہ کے 90 سالہ دور حکومت کو بھی پڑھا، پھر اس کے بعد خلافت بنی عباس قائم ہوئی. اس کے سلسلے میں کل میں نے مجموعی طور پر ایک اسٹرکچر، ایک خاکہ دینے کی کوشش کی. اس خلافت کے اندر بھی بہت سے نمایاں واقعات اور اسلام کو استحکام ملا، لیکن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوری ہوتی گئی. وہ زمانہ جو خیر القرون کا زمانہ کہلایا، اس زمانے سے بعد اور اس زمانے سے دوری کا سبب بنو امیہ کی خلافت میں جو عدل، جو اسلامی طریقہ اور جس نہج پر تھی بنی عباس، اس سے کچھ دور ہی تھے. یعنی دوری جیسے بڑھتی گئی، اسلام کی حقانیت اور اس کی مضبوطی میں بھی کمی آئی. لیکن ان کا دور حکومت کا جو زمانہ تھا وہ دراصل بہت ہی طویل زمانہ، تقریباً 500 سال حکومت ان کو کرنے کا موقع ملا. یہ حضرت عباس کے بیٹوں میں سے آنے والے لوگ تھے، کیونکہ بنو امیہ کا خاندان اور ان کی حکومت کو ہٹانے میں دونوں مل کر کوشش کی، جس میں ہاشمی خاندان والوں نے بھی شرکت کی، اور جس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کے بیٹوں نے بھی کوشش کی. لیکن جب مکمل طور پر بنی امیہ کا خاتمہ ہو گیا تو سلطنت کے عہدیدار اور حکمران بننے میں غلبہ اختیار کرنے والے
हज़रत अब्बास की औलाद में से आने वाले लोगों ने किया, और इस हैसियत से उन्हीं के ख़ानदान में आने वाला वो बंदा जिसको अब्दुल्लाह अस्सफ़ाह के नाम से याद किया जाता है, उसने सबसे पहले खिलाफत को हुक्मरान बना, खिलाफत को लिया, और इस मामले में बड़ा जाबिर भी था, बड़ा ज़बरदस्त हाकिम भी था, और साथ साथ खूनखार भी था। यूँ कह लीजिए कि उसके हाथों बहुत ज़्यादा कत्ल हुए, इसकी वजह से उसका नाम ही सफ़ाह पड़ गया। लेकिन इसी के साथ साथ हुकूमत की मजबूती, उसके बाद आने वाला जो खलीफा था मंसूर, उसके अंदर इस्तेहकाम हुआ, और उन्होंने तकरीबन मुद्दत भी ज़्यादा मिलने की वजह से खिलाफत बनी अब्बासिया बड़ी मुस्तहकम हो गई। आज मैं आपके सामने जिस बादशाह और जिस खलीफे की बात आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो अब्बासी खिलाफत के पांचवें बादशाह हारून रशीद के बारे में। हारून रशीद अब्बासी खिलाफत के पांचवें बादशाह हैं और बड़े नामोर बादशाह, और अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ सलाहियतों से इन्हें नवाजा था, और इनका दौर भी बेहतरीन दौर माना जाता है खिलाफत अब्बासिया के अंदर, क्योंकि हुकूमत मजबूत हो चुकी थी, नौजवानी में हुकूमत मिली और एक लंबा अरसा मिला, तकरीबन 23 साल हुकूमत की है। दरअसल इनकी पैदाइश हिजरी एतबार से 149 इसमें पैदा हुए, री एक मुकाम का नाम है, वहाँ पर उन्होंने क्या है अपने पैदाइश हुई वहाँ पर उस मुकाम में, तो वहाँ से वो पले बड़े शाही ठाट बाट के साथ थी, और साथ में अपने भाई के वफात के बाद 179 या यूँ समझ लीजिए कि 169 हिजरी में ये खिलाफत पर बैठे, या 170 में ठीक से, फिर 70 के बाद से 1893 वफात है इनकी, तो 23 साल हुकूमत। जब ये हुकूमत पर बैठे उस वक्त इनकी उम्र तकरीबन 20 साल के ऊपर थी, क्योंकि 149 में पैदा हुए, 50 रख लीजिए 60 70, 21 साल की उम्र थी जब ये बादशाह बने। 170 में खलीफा बने, फिर 90 93 23 साल हाकिम रहे, कुल उम्र 44 ईयर्स मिली, लेकिन इनमें की आधी ज़िंदगी वो बादशाहत में गुजारे, खलीफा बन के गुजारे, और जब खिलाफत मिली बेहतरीन नज़्म व नस्क और बेहतरीन क़ुव्वत और साथ में बेहतरीन जवान थे, तो इस हैसियत से खिलाफत में भी बेहतरीन खिलाफत तसव्वुर की जाती है। और इनकी माँ बहुत बड़ी क्या है उस हैसियत से उस ज़माने के मलिका जो थे उनमें ज़हीन व फ़तीन और इबादत गुजार भी थी, और उस हैसियत से बड़ी फ़याज भी थी, और इनकी बीवी जो थी ज़ुबैदा, उन्होंने भी इस्लामी तारीख में बहुत नुमाया किरदार अदा किया और बड़े बड़े काम किए। आज तक नहर ज़ुबैदा मशहूर है, जो उन्होंने हज करते हुए देखा कि हुज्जाज को पानी की बड़ी ज़बरदस्त किल्लत है और उनके लिए पानी का कोई इंतज़ाम नहीं है, तो उन्होंने अपनी जगह से नहर निकलवाया और ये नहर सीधे मक्के तक पहुँचाया, ताकि लोगों को रास्ते में दरअसल जितने हुज्जाज जाते हैं उन सब के लिए पानी का इंतज़ाम हो, और इसके लिए अपना खर्च अपना माल लगाया, और इसके लिए जितना भी हो सका वो सब का सब माल इसमें खर्च कर डाला, मजदूर जितने इकट्ठे कर सके किया, और कितना जल्द ये काम अंजाम पा सकता था उन्होंने किया, ये उनका सबसे बेहतरीन कारनामा है। और उस ज़माने की ख़वातीन के बारे में इतला दे रहा है कि ख़वातीन बड़ी फ़याज हुआ करती थी, और दौलत और सत्वत और उनके घर में क्या है बेहतरीन तौर पर हीरे जवाहरात होने के बावजूद भी उसकी मोहब्बत दिल में नहीं, बल्कि उसके लिए दीन के कामों में खर्च करती थी।
और इनकी माँ ये भी बड़ी क्या है फराख दिल और सखी थी। इन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए थे सल्तनत इस्लामिया के अंदर। और इस तरह इस माहौल में जो बच्चा पैदा हुआ हारून रशीद, उसको भी अखलाकी एतबार से बहुत अच्छा माहौल मिला और उन्होंने भी ये फैयाजी अपने अंदर पाई, मुर्सी तौर पर पाई और उन्होंने भी बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए। तो सबसे पहली बात यह है कि खिलाफत का जो दौर था वो बहुत बेहतरीन दौर मिला, 23 साल दौर, और इसमें जब उन्होंने जो कारनामे अंजाम दिए ये ऐसे हैं कि एक तरफ जिहाद भी नज़र आता है, एक तरफ इबादात में भी आगे बढ़े हुए थे और दूसरी तरफ क्या है अल्लाह तबारक व तआला ने फुतूहात भी दिए थे और सल्तनत इस्लामिया का रकबा बहुत वसी हो गया था। तकरीबन पौनी दुनिया पर हुकूमत कायम थी मुसलमानों की और हर जगह हर जगह अल्लाह तबारक व तआला ने फुतूहात के दरवाज़े खोल दिए थे। एक मरतबा का वाकिया है, हारून रशीद अपनी बालकनी में खड़े हुए थे। रिवायतों में आता है कि बादल वहाँ से गुजरा और बरसने के बजाय कहीं और चला गया, तो उन्होंने उस बदली को देखकर, उस बादल अबर के टुकड़े को देख के कहा वो तारीख साज जुमला, उन्होंने कहा कि ऐ बादल तू जहाँ चाहे जा और जहाँ चाहे बरस, जहाँ भी तू बरसेगा वो मेरी हुकूमत के अंदर आएगा या मेरी हुकूमत के बाजगुजार जो हैं उन मुल्कों के अंदर आएगा। खराज टैक्स जिजिया जो भी हो, दरअसल क्या है वो मेरे पास ही लौट के आए, मेरी उतनी बड़ी सल्तनत है तू जहाँ चाहे बरस, उसका फ़ायदा मेरे सल्तनत के लिए ही आएगा। और इसी तरह उनकी ज़िंदगी में कहा जाता है कि बहुत कम उम्र यानी 16 साल की उम्र में शादी हुई, 165 में शादी हुई, 149 पैदाइश है, 59 और 65 लगभग 16 साल, यही बेहतरीन तरीक़ा था। आज हमने क्या है उस तरीक़े को पामाल करने की वजह से घरों के अंदर बहुत नामुनासिब बातें, बहुत नामुनासिब काम, बहुत नामुनासिब वाक़ियात पैदा हो रहे हैं। बच्चों के लिहाज से हम समझते हैं कि अभी बच्चे हैं, पढ़े नहीं हैं, अभी फला नहीं है, तालीम नहीं हुई, ये करेंगे वो करेंगे, आखिरकार बच्चे ये बिगड़ते चले जाते हैं। माहौल इतना ख़राब है कि इन लोगों को हम अपने तौर पर कंट्रोल करके नहीं रख सकते। ये बेहतरीन तरीक़ा है जो इस्लाम ने सिखाया था कि फौरी तौर पर उन लोगों की शादियां कर दी जाए और उस हैसियत से उसके बाद उनकी इस्मतें भी महफूज हो जाती हैं और इनकी इज्जतें भी महफूज हो जाती हैं और लड़के बाइज्जत ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। इस तरीक़े को हमने यूरोप के तरीक़े से क्या है मुतासिर होकर हमने इसको गलत करार दिया। बाज़ों में क्या है छोटी उम्र की शादियों के लिए बहुत बोलते हैं फलां हो गए, हालांकि ये सरासर इस्लामी हुकूमत के लिहाज से, इस्लामी तरीक़े के लिहाज से और उसके साथ साथ खासकर इंसानी हिफाजत और मुआशरे की हिफाजत के लिहाज से बहुत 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 ज़रूरी है, हमें तारीख में यही मिलता है। तो बहरे कैफ इसके बाद इन्होंने जो जंगें लड़ी हैं अपने दौर खिलाफत में 170 में, इसके बाद जब उनको मालूम हुआ कि पास के ममालिक में जो सबसे अहम तरीन कुस्तुनतुनिया रोम पड़ता था वहाँ की मलिका ने टैक्स देने से इनकार कर दिया है और वहाँ पर क्या है इस्लामी सल्तनत की तरफ टेढ़ी आंख और क्या है इस्लामी सल्तनत को नीचा दिखाने की कोशिश की है, तो उसी वक्त एक बहुत बड़ा लश्कर लेके निकले और ऐसी जंग की कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें फतह दी और वो बात मान ली। उसने कहा कि अच्छी बात है हम तस्लीम कर लेते हैं। तो उस वक्त हारून रशीद उन्होंने कहा कि जब तक सही तौर पर रहोगे तब तक के लिए अमान है और याद रखो सल्तनत इस्लामिया की तरफ टेढ़ी आँख न देखना। फिर इसके बाद इस बात पर सुलह हो गई कि हम बराबर वही टैक्स अदा करते रहेंगे जो पहले से अदा कर रहे हैं और इस मामले में आप भी क्या है ये वादा कीजिए कि आप पश्चिम दुनिया पे हमला नहीं करेंगे। तो इस बातचीत के बाद हारून रशीद वापस पलट आए। फिर इसके बाद दो तीन मरतबा उसने वादा खिलाफी की और दो तीन मरतबा
खुद अपना आप अपना लश्कर लेके, हालांकि सिपाहियों को भी भेज सकते थे, बड़ी बड़ी फौजें उनके हाथ में थी, लेकिन जिहाद का एक जज्बा था। बावजूद बादशाह होने के, बावजूद उनके बेहतरीन जिंदगी गुजारने के, पूरी दुनिया पूरी दौलत उनके कदमों में आने के, लेकिन अल्लाह की राह में लड़ने, अल्लाह के लिए कुर्बान होने, अल्लाह की राह में क्या है जाने और इस्लाम को नशर व इशाअत के लिए खुद उनके अंदर एक जज्बा था। तो सिपाहियों को खुद लेके गए, दो तीन मर्तबा अपनी ज़िंदगी में बड़ा मुकम्मल जिहाद किया, जिसके ज़रिए से क्या है रूम सर उठा नहीं सका। और उसके अलावा जो चीज़ें उन्हें सल्तनत इस्लामिया के अंदर ज़रूरी, उसके लिए भी उन्होंने अपने आप को लगाया। हत्ता के रिवायतों में आता है कि वाहिद खलीफा हैं जो खुलफाए राशिदीन के दौर के मामलात की तरह अवाम की रक्षा, अवाम को फलाह व बहबूदी, अवाम को नफा और नवाम की निगरानी करने के लिए रातों में गश लगाया करते। हमें ये वाकया अच्छी तरह याद होना चाहिए। हज़रत उमर के दौर खिलाफत में हज़रत उमर भी रातों में गश लगाया करते, और वैसे ही एक बहुत मशहूर वाकया है, जब वो गश लगा रहे थे तो एक माँ अपनी बेटी से कह रही थी कि बेटी ज़रा दूध में पानी मिला दो, ताकि क्या है कल बेचने में हमें ज़्यादा नफा पैदा हो। यानी हज़रत उमर के दौर हुकूमत का वाकया है। तो बेटी ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन ने मना किया है कि दूध में पानी ना मिलाओ, यानी धोखा ना दो, यानी जो आम तौर पर दूध में पानी मिला के भेज देते हैं बेचने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए पानी मिला सकते हैं। हुक्म हजरत उमर का ये था कि असल में जो दूध के व्यापारी हैं, जो पेशा इख्तियार करते हैं, जो दूध क्या है बेचते हैं, उनके लिए पानी मिला के नहीं है, धोखा दे के नहीं बेचना चाहिए। तो बेटी ने कहा कि हजरत उमर का ये कौल है, बल्कि ये ऑर्डर है। तो उस वक्त माँ ने कहा कि अब कौन सा अमीरुल मोमिनीन देख रहे हैं? तो उस बेटी ने कहा कि माँ अमीरुल मोमिनीन तो नहीं देख रहे हैं, लेकिन अमीरुल मोमिनीन का रब तो देख रहा है। ये सब दरवाजे पे खड़े हजरत उमर अपने गुलाम के साथ सुन रहे थे, रात का गश हो रहा, देख रहे थे कि आवाम और रियाया में क्या मसला है, कैसे हैं रियाया हमारे, उनके अंदर के हालात क्या हैं। तो उन्होंने अपने गुलाम से कहा कि इस क्या है घर को, जिस झोपड़ी को क्या है तो मार्क कर दो, ताकि सुबह होने के बाद हम इनसे मिल सकें। और सुबह आके दरवाज़ा खटखटाया तो माँ डर गई कि कहीं वो बात उन तक ना पहुँचा दी गई हो जो मैंने बताया, बीवी बेटी को बताया था, और कहीं क्या है हज़रत उमर या उनके सिपाही तो नहीं आ गए। और दरवाज़ा खुला तो हज़रत उमर सामने थे, तो वो तो क्या है पसीने में पानी पानी हो गए। लेकिन उन्होंने कहा कि फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी बेटी का तकवा और अल्लाह का डर मुझे बहुत पसंद आया, मैं अपने बेटे का रिश्ता लेके आया, हज़रत आसिम से शादी कर, हज़रत आसिम बिन उमर से, और इसी के ज़रिए से क्या है बाद में इसी नस्ल में हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जैसे शख्सियत पैदा हुए बनू उमैया के उन खुलफा में, जिसके बारे में मैं आपको तफसील बता चुका हूँ। ये खुलफाए राशिदीन के ज़माने में वहाँ के खुलफा और ख़ास कर हज़रत उमर का ये सलूक होता था कि वो देखें कि रात के अंदर अवाम से अटैच हों और अवाम के हालात को दरियाफ्त करें, अवाम के हालात को सुने देखें। ये सिलसिला फिर बाद में दरअसल हमें सबसे ज़्यादा नज़र आता है खिलाफत बनी अब्बासिया के अंदर हारून रशीद के ज़माने में। ये भेज बदल के रियाया के अंदर गश करते थे, रातों में गश करते थे, और देखते थे कि रियाया के हाल क्या है, असल मसला क्या है, किसको क्या ज़रूरत है, उनकी ज़रूरतों को फिर बाद में क्या है हुक्मन पूरा किया करते थे अपने सिपाहियों के ज़रिए, अपने ग़ुलामों के ज़रिए रात में क्या है गश्त लगाया करते थे, देखते थे कि आवाम के अंदर किस हद तक क्या है ज़रूरी चीज़ें ज़रूरी हैं, और इसी तरह उनके अखलाकियात क्या हैं, उनका किरदार कैसे है। इस तरह एक जिस तरह एक बाप अपने ख़ानदान को फ़िक्र करता है, उस तरह पूरी रियाया का फ़िक्र हारून रशीद किया करते थे। और इस हैसियत से इनका एक कारनामा मुमताज़ है कि उन्होंने रियाया की हर मुश्किल आसान करने के लिए अपना तन मन धन लगाया, हमेशा फ़िक्र में रहते थे कि किस तरह रियाया, किस तरह अपनी कौम अपनी क्या है रियाया को बेहतर से बेहतर रखें। सखावत का ये आलम था
कि जब कोई खाली हाथ आता तो उसको कुछ दिए बगैर वापस न करते, और ग़ुलामों और ख़ासकर निगरान सिपाही जो होते हैं, दरबान जो होते हैं, उनको कह रखा था कि किसी को न रोकना जो ज़रूरतमंद उनके पास आए, और उलमा की बड़ी कदर करते थे। उलमा को क्या है, हमेशा साथ रखते थे, खुद भी बड़े आलिम थे, और उलमा से कह रखा था कि आपको जब भी ज़रूरत है आप आएँ हमसे मुलाकात करें। हत्ता कि किसी शहर में मालूम हो जाता कि फ़लाँ आलिम है तो ज़रूर ख़त लिख के बुलाते, और एक मरतबा तो क्या है ज़रूर उनकी खिदमत में हाजिर होते, या तो उनको बुला लेते और ख़ुद अपने तौर पर बेहतरीन मेहमान नवाजी करके उन्हें रुख्सत करते, या नहीं तो ये ऑफ़र रखते कि आप हमारे साथ रहें, आपके जितने रिक्वायरमेंट हैं वो सब हम करेंगे, हमारे साथ रहें, हम दरअसल क्या है आपकी खिदमत में लगे रहेंगे। ये दरअसल क्या है वो इस्लामी रूह जो कि असल खुलफाए राशिदीन के ज़माने से चली आ रही थी, ये इसमें दरअसल ये हारून रशीद खलीफा बहुत मुकम्मल तौर पर अपनाए। इनके अपने कुछ ही दूसरे ख्यालात हैं, दूसरे क्या हैं लड़ाइयाँ वगैरह हैं, ये अलग मसला है, लेकिन जहाँ तक रियाया को देखभाल और उलमा की उल्फत मोहब्बत और अपनी ज़िंदगी को इस्लाम के लिए, एक साल हज के लिए निकलते और एक साल जिहाद के लिए निकलते, और जिहाद में भी हमेशा अपने आप को बनस्बत नफीस नफीस क्या है आगे रखते, खुद आगे बढ़ के अपने आप को ले आते, खुद आगे बढ़ के इस्लामी सिपह सालारी में और इस्लामी सिपाहियों में आगे रहने की कोशिश करते। और इसी तरह हारून रशीद के ज़माने का ये वाक़िया भी बहुत ही नामोर वाक़िया है कि हुकूमत के एतबार से उन्होंने सबसे अहम तरीन इल्मी मराकज़ क़ायम किए, और ख़ासकर साइंसी ईजादात के जितने भी आज हमको क्या हैं मिले हैं वरसे, वो तमाम के तमाम खुद हारून रशीद के ज़माने में उन उलमा और उन लोगों का मसला जो अरस्तु और अफलातून और उस तरह के दूसरे ईरानी या दूसरे बड़े बड़े हुकमा का जो फ़लसफ़ा था, जो किताबें थी, उन सब को ले आकर उनके उलूम व फ़नून को अरबी में तर्जुमा करके, फिर उन उलूम व फ़नून पर मेहनत करके, वहाँ से जो फार्मूले और जो तरीक़े इस्लामी के साथ साथ दुनियावी भी थे उसको निकालने में और साइंसी ईजादात को बेहतरीन तौर पर इंकशाफ करने में इनका बड़ा हाथ है। हारून रशीद अपने दौर के अंदर इस मामले में इतने आगे थे कि इनके लिए बड़ी बड़ी तनख्वाहें रख दी गई, और उन्हें बताया गया कि आप इसमें लगे रहिए, आपकी तरफ की तमाम जिम्मेदारी हुकूमत लेती है। और हारून रशीद इसके साथ साथ एक जांबाज सिपाही भी थे, और इसी तरह हुकूमत के एतबार से जो उनको 23 साल हुकूमत मिली, तो हारून रशीद के खिलाफत पर मुतमक्किन होने के बाद के वाक़ियात सबसे अहम तरीन वो हैं जिनमें उन्होंने सल्तनत इस्लामिया को मजबूत किया, उलमा और फजला को क्या है अपने दरबार में जमा किया, और बैतुल हिकमत कायम किया, और उसके साथ साथ दारु तर्जुमा कायम किया, और उसके साथ साथ क्या है इस्लाम की जो शहरें हैं, ख़ासकर इस्लामी सल्तनत के जो आबाद इलाके हैं वहाँ पर रोशनी का इंतज़ाम किया, वहाँ पर पानी और नहर का इंतज़ाम किया, वहाँ पर आबपाशी का इंतज़ाम किया। ये सब उस वक्त के सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता मुल्कों में शुमार होते थे। बगदाद की वो बेहतरीन शक्ल दी कि हत्ता के बड़े बड़े लोग भी बगदाद में पड़े हुए लोगों के लिए कदर की निगाह से देखते थे, और बगदाद के अंदर इल्म फ़नून के ऐसे ऐसे इदारे कायम हुए कि बड़े बड़े लोग, हत्ता के कोई सोच ही नहीं सकता था कि बगदाद की यूनिवर्सिटी में पढ़ने के बाद असल में वो कोई रुतबा पा सकता है। इससे पहले कहीं का भी पढ़ा हुआ उसके लिए कोई वैल्यू नहीं था, बेआईनी ही, उसी तरह जिस तरह आज अमेरिका की तरफ हमारी नज़रें लगे हुए हैं, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी,
फलां यूनिवर्सिटी, फलां इंग्लैंड में पढ़ा था, फलां लंदन में पढ़ा था, जिस तरह हैरत की निगाहें हम पर होती हैं, बेआईनी ही उसी तरह का उस वक्त बगदाद में पढ़े हुए लोगों के लिए हैरत की निगाहें थी। और कोई अपने इल्म को मुकम्मल करना चाहता था तो उसके लिए एक ही रास्ता था, वो बगदाद बगदाद आए, वहाँ पर बैठे, वहाँ पर पढ़े और मुस्लिम हुक्मरानों के दिए हुए जो कुछ अहकाम हैं उसकी पासदारी करे और इस्लाम की शान और इस्लाम की आन बान अपनी आंखों से देखकर फिर इस्लामी तरीके पर चाहे अपने इल्म को हासिल करे। खा यहूदी हो खा वो नसरानी, वो लोग खुद मांगा करते थे कि आप हमारे लिए भी क्या हैं, वो इंतजाम कीजिए कि अगर हमको पढ़ना है तो हमारे लिए इंतजाम कीजिए, खलीफे की तरफ से इंतजाम होता था तलबा के लिए। तो ये हैसियत जो आज उलट है, हम समझते हैं कि यही रहा होगा पूरे हमारी तारीख में, हरगिज़ नहीं। ये एक 150 साल का मसला है, 150 साल का मसला है। और इनमें भी अगर क्या है वो तरक्की जो हम आज देख रहे हैं तो वो 100 साल, अमेरिका की कुल तारीख 100 साल से ज़्यादा नहीं होती, यूरोपियन कंट्रीज़ की कुल तारीख 200 साल से ज़्यादा नहीं होती। तो याद रखो, इससे पहले पूरी दुनिया पर छाया हुआ फ़न, इल्म, तरक्की और सबसे बेहतरीन रोल मॉडल सल्तनत इस्लामिया की ही हो, सल्तनत इस्लामिया ही हुआ करती थी। और ख़ासकर इस दौर में तो पूरी दुनिया पर उलूम फ़नून हो, दीन हो, इल्म हो, दौलत हो और इसी तरह क्या है सफाई सुथराई हो, तरक्की हो, हर चीज़ में ये लोग दरअसल एक नमूना थे, हम नमूना थे, पूरे इस्लाम का नमूना थे। अल्लाह के फजल करम से लोग चाहते थे कि यहाँ पर हमें मौका मिल जाए, यहाँ पर हमें काम मिल जाए, यहाँ पर हमें पढ़ाई मिल जाए। यही चीज़ थी जो कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मुकम्मल नमूना बना के भेजा, वो हम बराबर कर रहे थे। हमने अपने खुलफा को और असलाफ को भुला दिया इस वास्ते, बाद में जब हमारे ऊपर सवाल आया तो हम अपनी तारीख को मिटा बैठे और हमको क्या है मालूम भी नहीं ऐसा कुछ भी हुआ था। आप देखेंगे साइंसी तरक्की के जितने नाम हैं या जितने काम हैं इनके पीछे अरबी लफ्ज़ होगा या अरबी सियासतदान होंगे जिनका नाम क्या है बाद में तब्दील कर दिया गया। हाँ, बाद में उन्होंने तब्दील कर दिया, टिप के अंदर देखो, साइंस के अंदर देखो और इसी तरह आप क्या है मैथ्स के अंदर देखो। आपने देखा होगा अलजिब्रा एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है मैथ्स का, लेकिन असल में क्या है वो अलजबर वल मुकाबला अरबी लफ्ज़ है जिसे अलजिब्रा बना दिया गया और इसको समझाने वाले बनाने वाले अरबी मुसलमान। और इसी तरह क्या है मैथ्स के अंदर सबसे ज़्यादा धमाका खेज इंकशाफ रखने वाला सिफर है, सिफर के बगैर कोई चीज़ ज़ीरो। तो ये ज़ीरो को बनाने वाला, ज़ीरो को बनाने वाला कौन है, सिफर अरबी लफ्ज़ है तो उसी से क्या है सैफर हम भी इस्तेमाल करते हैं। तो सिफर असल में क्या है अरबी लफ्ज़ है, ये भी अरब से आया है और अरब के लोगों ने ये दिया जहाँ से मैथ्स की बुलंदी हुई, तरक्की हुई। हज़ारों ऐसे हैं, हज़ारों ऐसे हैं जो क्या हैं अरबी उलूम से और इस्लामी उलूम से लिए गए, लेकिन बाद में उन्होंने क्या किया बिल्कुल नाम तब्दील कर दिए या दरअसल क्या है ढांचा तब्दील कर दिया। लेकिन इसमें काम कर, ये सब के सब जितने काम हुए हैं यहाँ की तरक्की असल है। हारून रशीद के दौर से वो तरक्की शुरू हुई जो दरअसल बहुत अहम इल्मी और साइंसी तरक्की थी और ये वो दौर था जिसमें उन्होंने अपना तन बंधन लगाया और इल्म पर तवज्जो दी और इस हैसियत से तारीख इस्लाम का एक बहुत अहम दौर कहलाया। अल्लाह तबारक व तआला हमें समझ दे अपने इस्लामी तारीख के साथ साथ, हमें इस पर पढ़ने और उस पर क्या है अच्छे तरीके से समझकर ये बातें दूसरों तक पहुंचाने की भी तौफीक अता करें, ख़ासकर उन लोगों को जो हमारी तारीख से बज़न है या उन लोगों को जिनको अपनी तारीख पता ही नहीं है जो सिर्फ यूरोप की थी, वो ऐश परस्तियाँ, आराम, याशियाँ और वहाँ के बिल्डिंग, वहाँ के टवर्स देख के परेशान हैं, वहाँ की तहजीब से क्या है मुतासिर हैं और इस्लाम को एक दखियानूसियत पुराने दौर का कोई एक ऐसा मामला समझते हैं जो आज रहनुमाई नहीं कर सकता,
उनके लिए सबक बहुत अहम है कि वो इन तारीख़ के बड़े बड़े खुलफा की सीरत का मुताला करें। किसने सबसे पहले लाइटों के साथ अपने शाहराओं को आबाद किया, किसने सबसे पहले ड्राइनेज सिस्टम बनाया, आबपाशी का निज़ाम किया, बगदाद की गलियां जब बेहतरीन सफाई और बेहतरीन रोशनी का इंतज़ाम था तो यूरोप की गलियां दलदल और कीचड़ में हुआ करती। बाज़ रिवायतों में आता है कि कोई यूरोप जाना पसंद नहीं करता था और कोई जाता तो वहां घुटने तक इतनी गंदगी होती थी यूरोप की गलियों में कि कोई वहां पर चल के ज़िंदा पहुंचना मुश्किल हो जाता था। कोई मुसाफिर आता तो ये गंदगी में पलने वाले आज के क्या हैं, उनके साफ शफाफ रोडों को या कर उनके तहजीब को या उनके क्या हैं वो इंतज़ाम को देख के हैरत से के आंखें लगाए बैठे हुए होते हैं कि ये क्या है, ये सब क्या है, हम इस्लाम में कर सकते हैं। तो याद रखो इससे बेहतरीन इंतज़ाम हारून रशीद के दौर में था, जब बगदाद की गलियाँ बेहतरीन तौर पर उस दौर के सबसे आला किस्म की साइंटिफिक टेक्नोलॉजी के साथ वो आबाद किया रखते थे, आबाद रखा करते थे। तो बस आज आपके लिए इतना ही, इंशाल्लाह कल दूसरे कुछ और बातें लेके हाजिर होंगे। और बाज़ लोगों ने क्या है बात भी की, शिकायत भी की है कि अब तो क्या है प्रोग्राम सिर्फ आधा घंटा आ रहा है। हाँ, बाज़ वजूहात के बिना पर, क्योंकि प्रोग्राम रिकॉर्ड भी करना, लाइव भी करना है, लॉकडाउन भी है, तो इस हैसियत से प्रोग्राम हाफ एन आवर ही आएगा। इंशाल्लाह जैसे ही कुशादगी होगी फिर ये 1 आवर हो जाएगा, तब तक के लिए एडजस्ट कर लीजिए। और कुछ वक्त मुकर्रा से भी क्या है हट जाता है, कभी 10 की जगह 11 को आता है, 11 की जगह 12 को आता है, तो इंशाल्लाह वो भी क्या है एक 4-5 दिन के लिए लॉकडाउन की वजह से हो रहा है, इंशाल्लाह वो भी कमी पूरी कर देंगे। लेकिन इन सब चीज़ों को आप एडजस्ट कीजिए और अल्लाह तबारक व तआला हमें आसानी अता करे, इसके लिए दुआएँ भी कीजिए। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।